بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين باعث الأنبياء والمرسلين والصلاة والسلام والتحية والإكرام على البشير النذير السراج المنير سيدنا ونبينا وشفيعنا إن شاء الله أبي القاسم محمد اللهم صل عليه وعلى أهل بيته مظاهر جلالك وجمالك ولعنة الله على أعدائهم الشاكين فيهم والمنحرفين عنهم أجمعين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إني تارك فيكم الثقلين كتاب الله وعترتي أهل بيتي ما إن تمسكتم به ما لن تضلوا بعدي سرکار رسالت مآب ارشاد فرما رہے ہیں کہ میں تمہارے درمیان دو گرا قدر چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں, ایک اللہ کی کتاب, دوسرے میری عطرت جو میرے اہل بیت میں ہے. جب تک ان دونوں سے وابستہ رہو گے میرے بعد ہرگز ہرگز گمراہ نہیں ہوگے, اور ان دونوں کا آپسی رب یہ ہوگا کہ یہ دونوں بھی ایک دوسرے سے جدا نہیں ہوں گے یہاں تک کہ حوض کوثر پر قیامت میں مجھ سے آن کے مل جائے. سوال اس بات کا ہے کہ آخر رسول اللہ نے یہ جملہ کہا کیوں کہ میں اپنے بعد دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں. اچھا, اس سے یہ آدمی اگر غور کرے تو اس حدیث میں بڑے جوابات بھی خود موجود ہیں. یہی خطرہ کہ یہ دونوں ایک دوسرے سے جدا نہیں ہوں گے یہاں تک کہ حوض کوثر پر, اس فکرے سے ہمارے امام کے وجود کا ثبوت بھی ملتا ہے. اس لیے کہ اگر قرآن قیامت تک ہے تو امامت قیامت تک رہے گی, کسی بحث کی ضرورت ہی نہیں ہے. جب پیغمبر نے کہہ دیا دونوں جدا نہیں ہوں گے تو جب تک قرآن ہے تب تک امام ہے, جب تک امام ہے تب تک. اب سوال اس بات کا ہوتا ہے یہاں کہ پیغمبر کے لیے کیوں ضروری تھا کہ وہ کہے میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں. نبوت, نبوت ہے, بادشاہت تو نہیں ہے کہ باپ مر گیا اس کی جگہ بیٹا, یا اس زمانے کے بر اعظم کی جمہوریت بھی نہیں ہے کہ ایک اگر مر جاتا ہے اس کی جگہ اس کا بیٹا ہو جاتا ہے, اس کی بہو ہو جاتی ہے, اس کا عزیز ہو جاتا ہے. تو معاذ اللہ یا رسول اللہ, یہ دین اسلام نہیں بادشاہت ہے کہ آپ تو جو تھے وہ جی کا اللہ نے آپ کو بھیجا, آپ کے بعد آپ کی عزت کیوں, آپ کے بعد آپ کے اہل بیت کیوں, آپ کے بعد علی کیوں, آپ کے بعد حسن کیوں, آپ کے بعد فاطمہ زہرا کیوں. معاذ اللہ یہ نبوت نہیں ہے, بادشاہت ہے. جبکہ آپ خود فرماتے ہیں کہ یہ نبوت ہے, حتیٰ کہ یہاں تک کہتے ہیں کہ جب ایک مرتبہ فتح مکہ کے موقع پر یہ قافلہ داخل ہو رہا مکے میں, جناب عباس و چچا تھے رسول اللہ کے, ان سے دوستانہ تھا ابو سفیان, وہاں سے دور سے پہاڑی پر سے اس نے دیکھا ابو سفیان, جناب عباس سے کہتا کہ عباس تم
तुम्हारे भतीजे की बादशाह तो यार बड़ी जबरदस्त हो गई है। जनाब अब्बास ने बिगड़ के कहा कि ये बादशाह नहीं, इसे नबूवत कहते हैं। और तब ना भाई नबूवत तो अगर किसी ने इसको बादशाह कह दिया तो आपके घर वाले बिगड़ गए कि ये बादशाह नहीं है, नबूवत है। तो जब नबूवत है अल्लाह का मसला, आप कौन है ये कहने वाले कि मेरे बाद मेरी इज्जत, मेरे बाद मेरे अहले बैत, या रसूल अल्लाह ऐसा ना हो कि आपके पास ये इल्जाम लग जाए कि पैगंबर इस पूरे दीन को अपनी औलाद के लिए मीरास के तौर पर दे के चले गए। अच्छा नहीं, पैगंबर आवाज दें कि तुम ये हमसे पूछ रहे हो कि आपने इतनी तारीख को मुस्तकलैन कहा क्यों, और मैं तुमसे ये कह रहा हूं कि अगर मैं ये फकरा न कहता तो मेरी नबूवत ना किस। सलमान पढ़िए मोहम्मद वाले मां। अगर मैं ये फकरा न कहता तो मेरी नबूवत ना किस ना तमाम। देखिए हमारा कोई काम इसमें बहुत ज्यादा नहीं है, ये सारी बातें बुजुर्गों ने कह दी हैं। और मैं अक्सर अपनी मजलिसों में जुमला कहता हूं कि हमारे बुजुर्गों ने इतना काम कर दिया है, इतना काम कर दिया है कि आज हमारे पास बात नहीं है कि हम उनकी तहकीकात का मुतालिया करें। कोई गोशा हमारे बुजुर्गों ने छोड़ा नहीं है जिस पर उनकी तहकीक का कलम चला न हो। हम न पढ़े, हमारी ना लाइटी है, ये हमारी कम वक्ती है। बुजुर्गों ने इसके जवाब दिए हैं, हमारा काम सिर्फ ये है कि जब जहां पढ़ा हमने तीन जवाब हमको नजर आया, हमने उस पर गौर किया, इस तीन को चार बनाया जा सकता है। तो हमने सिर्फ इतना काम किया, उस तीन को काट करके जैसे खड़ा कपड़ा दर्जी को दे दीजिए तो कपड़ा दर्जी का थोड़ी है, हुनर उसके सिलने का है। तो मैं कह रही मेरा नहीं, हुनर उसको सिलने का है फकत। एक सलवात पढ़िए मोहम्मद वाले वाला। चार चीजें सबब हुई है जब पैगंबर के लिए जरूरी है कि वो कहें इन्नी तारिकुल फीकुम मुस्तकलैन। क्या? नंबर एक, फितरत का तकाजा है कि कहिए इन्नी तारिकुल फीकुम मुस्तकलैन। खूब याद रहे, नहीं याद रहेगा? फितरत का तकाजा है कहिए इन्नी तारिकुल फीकुम मुस्तकलैन। एक नंबर दो, मनसब का तकाजा है कहिए इन्नी तारिकुल फीकुम मुस्तकलैन। तीन, हुक्म कुरानी है कि कहिए इन्नी तारिकुन फीकुम मुस्तकलैन। चार, मिजाज पैगंबर से बही की ये बात कि बगैर कहे चले जाए इन्नी तारिकुन फीकुम मुस्तकलैन। ये खूब इसको पहले जहन में नशीन कर लीजिए, कितनी चीजें जरूरी हुई हमारे लिए, चार चीजें, फितरत, मनसा, हुक्म कुरानी और मिजाज। ये चार चीजें सबब बनी है कि पैगंबर फरमा के जाए इन्नी तारिकुन फीकुम सकलैन, नबी पर वाजिब तक। पहली चीज, पहला जुमला क्या था? फितरत का तकाजा ये है कि कह के जाइए इन्नी तारिकुन फीकुम सकलैन। क्या मतलब हुआ? कहते कि हर आदमी का अपना एक मिजाज है। फितरत क्या है? मिसाल के तौर पर एक आदमी है, ये फितरत इंसानी बता रहा हूं आपको। एक इंसान ने एक बाग लगाया, इनसे हमने बात भी की, जाम वाम के लगाए यहाँ नासिक वासिक में, सुना अनार वनार बहुत होते हैं, अगर मिल जाए देखें तो यहीं से ले जाते हैं, कुछ कलमे लगाते हैं अनार वनार के। एक आदमी ने बड़ी मेहनत से, बड़ी मशक्कत से एक बाग लगाया। कहते हैं कि बाग का लगाना आसान है और मुश्किल है, औलाद का पालना आसान है। एक पेड़ को बचा ले जाना औलाद के बचाने से हमारे पर पड़ी, इसलिए वहां गए बांग्लादेश के बॉर्डर पर, वहां से सब लात फांद करके ट्रेन में पेड़ लेकर गया, उसको मैंने उस गांव ले जाके आंगन में लगाया कि इसको जानवर नहीं खाएगा। इत्तेफाक से जिनके जिम्मे किया था, एक दिन पहुंचा मैं छुट्टियों में, देखा वो प्यार साफ है, बकरिया ठीक है। मैंने कहा ये क्या हुआ? तो जिनके जिम्मे था वो मालूम हुआ कि साहब उन्हीं की बकरी खा गई। और बड़े प्यार से वो फरमाने लगे कि भैया सब्र करो, फिर जाना ले आना। तो एक औलाद का पालना आसान है बनिस्बत एक पेड़ के। बच्चे, एक आदमी ने मेहनत की, मशक्कत की, बाग उसका तैयार हो गया। उसके लिए उसने झगड़े करने पड़े, मुकदमेबाजी करनी पड़ी, लड़ाइयां हुई, बड़ी मेहनत और मशक्कत से उसका बाग तैयार हो गया। अब वसी हसन की मौत का वक्त आया,
सबसे ज्यादा फिक्र वसी हसन को किस बात की है कि जिस बाग के लिए केस लड़ा हमने, जिसके लिए मुकदमेबाजी हुई, जिस बाग के लिए खानदान वालों से दुश्मनी हुई, कहीं ऐसा ना हो कि मेरे बाद मेरे लड़के इस बाग को बेच दें, कहीं ऐसा ना हो कि मेरे बाद मेरे लड़के इस बाग को जाया कर दें, लिहाजा अब हमको तलाश होगी कि नहीं होगी कोई ऐसा मजबूत हाथ मिल जाए कि जो मेरे बाद मेरे बाग की हिफाजत का चाहिए, जो हिफाजत का जज्बा है ये इस्लामी नुक्ते नजर से कैसा है, सही है कि गलत? सही है। इसलिए इस्लाम ने बताया कि कैसे बचाओगे, कैसे कपड़े तो वक्फ कर दो। वक्फ का मतलब क्या हुआ? औलाद के हाथ बच जाए मगर हमारी जायदाद महफूज है। अगर हमारा बाप वो बाग वक्फ करके न गया होता, आज बेच बेच के बढ़िया कबाब सिलवाते आराम अभी तो करते, लेकिन जायदाद से मोहब्बत ऐसी होती है इंसान को कि औलाद के हाथ बांध के जायदाद को महफूज रखने का जज्बा इंसान के अंदर होता है। एक इंसान ने जिंदगी भर मेहनत की, मशक्कत की, किताबें लिखी, गरीब आदमी गुर्बत की वजह से उसका मुसव्वदा छाप नहीं सका, अब मौत के वक्त उसको क्या दिक्कत है? कोई ऐसा आदमी मिल जाता कि जिसके सिपुर में अपना मुसव्वदा कर देता कि मेरे बाद ये मेरी जायदाद जाया ना होने पाए इसे छपवा देना। कोई शायर है, जिंदगी में उसका दीवान नहीं छप सका, अब मरते वक्त उसको काय का ख्याल होगा? कोई आदमी ऐसा मिल जाता साहिब सरबत और साहिब शौक कि जो मेरे बाद मेरा दीवान छपवा देता। इंसाफ से बताइए, एक आदमी बाग लगाए उसको अपनी बाग की हिफाजत की फिक्र होगी, एक आदमी किताब लिखे उसको किताब की हिफाजत की फिक्र होगी, एक आदमी शेर कहे उसको दीवान की हिफाजत की फिक्र होगी। वो रसूल जिसने इस दीन को फैलाने के लिए कूड़े खाए, पत्थर खाए, साहिब कहा गया, जादूगर कहा गया, दीवाना कहा गया, सारी मुशक्कतें बर्दाश्त की, जब रसूल इस दुनिया से जाने लगेगा तो उसको ये फिक्र नहीं होगी कहीं ऐसा ना हो कि हमारे बाद हमारी इस प्रॉपर्टी को बर्बाद कर दिया जाए, हमारी इस जायदाद को जाया कर दिया जाए। उस नबी को ये फिक्र है कि कोई ऐसा मजबूत हाथ मिल जाता जो अपनी जान दे के हमारी जायदाद को बचा। नहीं करते ये जायदाद पैगंबर क्या कहे इस्लाम
हजारों साल के लिए, ये तो हुआ ना। ये बात है, अल्लाह ने अपने नबी को नबी बना के भेजा कब तक के लिए? जब आप हजारों साल इसको नहीं रखिए। जब मैं यहाँ आया कितनी देर पढ़ना है भाई शब्बीर से पूछा, कल्ला आदि साहब ने नहीं बताया आपको, मेरा तुम्हें बता दो। तो कह लगे इस वक्त वाली दोपहर पूछे, कहने इस वक्त वाली आधा घंटा और रात वाली एक घंटा। रात वाली एक घंटा, एक घंटा दस के इर्द गिर्द हो रहे, रात सत्तर उत्तर घंट हुआ, इसलिए अंदाजा हुआ जो कैसे बंद हो गई गालिबन। देर वाली कभी 35 मिनट हो रही, कभी 40 मिनट हो रही है, किसी ने अभी तक इतराज नहीं किया। क्यों? कहते कि एक घंटा है, 10-5 मिनट कम 10-5 मिनट ज्यादा, कोई इसकी हैसियत? आधा घंटा चलो 25 मिनट 5 मिनट तो कर जाने दो किसी, लेकिन अगर इस एक घंटे के बजाय मैं आधा घंटा पढ़ू तो क्या होगा? कोई इतराज करे ना करे, धीरे से भाई आरिफ साहब आएंगे, क्या यार तुम लोग बगैर समझे बोलते हो? आधे घंटे में जब मछली सुई है एक घंटे के ऊपर मारी है तो कुछ अल्लाह वाले ऐसे निकल आएंगे भैया, आधे घंटे 10-5 तो इतराज करेंगे, लेकिन कुछ खुदाई फौज के ठेकेदार हमदर्द ऐसे निकलेंगे जो कहेंगे ठीक है बस। अच्छा हमने जब देखा आधे घंटे मामला कुछ ज्यादा नहीं हुआ, हल्का से कह के रहेगा दूसरे दिन 20 मिनट की तादाद बढ़ी, लेकिन गरीब मामला दोबारा तीसरे दिन हमने ये किया कि साहब 10 मिनट एक दो रह गए सिर्फ बुजुर्ग भाई। मसाय मुहर्रम का मतलब मसाय होता है, मसाय वगैरह होते हैं, यहां तक तो ठीक रहा। चौथे दिन हरकत हमने ये की कि मेंबर पर आए, और मेंबर पर आने के बाद हमने कहा कि आप हजरात यकीन कीजिए कि इमाम हुसैन को करबला में तड़पा तड़पा के शहीद किया गया, इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन, मेंबर से नीचे। अब जो घर में गए तो बाहर नारेबाजी शुरू हो गई, वापस करो वापस करो वापस करो, शुरू हुआ नहीं हुआ। अब ये बेचारे आरिफ की तो हालत खराब, कहे क्या कर दिया आपने, क्या हुआ? कहे आज तो आपने कुछ पढ़ा ही नहीं, नुकता यही है आज तो आपने कुछ पढ़ा ही नहीं। भैया हमने कुछ पढ़ा के नहीं पढ़ा, आपने फाजिल तक पढ़ा है इसमें, आपको तो पता है ना कि झूठ कितनी बुरी बला है। क्या आप कुरान लेके कह सकते हैं कि मैंने कुछ नहीं पढ़ा? क्या मतलब पढ़ाई क्या आपने? मैं जनता कह रहा हूँ कुरान लेके कहो मैंने कुछ नहीं पढ़ा, आगे पढ़ाई क्या, आगे पढ़ाई क्या? जब ज्यादा अकर्मित में उतर आया तो आखिर में कहें देखो यार वसी भाई बकराती न करो, जो बात फर्क है कि आपने कुछ, मैं कैसे कह रहा नहीं पढ़ा कुछ, झूठ बोल रहे हो तुम। कहिए बताइए इसको पढ़ना कहते हैं? जब आजीज आ गया बेचारा कि ये मानने को तैयार नहीं है तो क्या जुमला आया, इसको पढ़ना कहते हैं? क्या मतलब कहा आपको एक घंटा पढ़ना था, आधा घंटा पढ़ते थे चलो कुछ पढ़ा, 50 मिनट पढ़ते चलो कुछ पढ़ा, आधा घंटा 40 मिनट पढ़ते चलो कुछ पढ़ा, लेकिन इसे एक मिनट उठा पढ़ना कहते हैं? हमने का मतलब का सुनिए, पता नहीं क्या हम पहुंचा करके आए हो तुम, कुछ नहीं मालूम तुझको, सुन कल्लत घटते घटते एक ऐसे मकाम पर पहुंच जाती है जहां उसका वजूद आदम के बराबर हो जाता है। 60 मिनट के मुकाबले में 30 चलो कुछ है, 25 कुछ है, 10 कुछ है, लेकिन एक मिनट कोई नहीं कहेगा पढ़ा। अच्छा ये एक घंटा जो 60 मिनट हमको पढ़ना था, एक मिनट जो हमने पढ़ा कितना पढ़ा हमने, 1/60 पढ़ा ना। अल्लाह ने अगर हम 60 की जगह 1 मिनट पढ़े निस्बत कायम 1/60, सारा मजमा कहेगा सब सुन्नी शिया मिला करके हिंदू मुसलमान कि इसने कुछ नहीं पढ़ा। 60 के मुकाबले में 1 मिनट मैं पढ़ू तो सब कहे कुछ नहीं पढ़ा। अल्लाह ने अपने नबी को नबी बना के भेजा कब तक के लिए? हजारों वर्ष के लिए। 60 मिनट के मुकाबले में 1 मिनट कुछ नहीं है। अब जिसको हजारों साल के लिए नबी बना के भेजा गया उसने नबूवत का काम किया कितने दिन? कुल 23 साल। 60 के मुकाबले में 1 मिनट तो 1/7 है, लेकिन हजारों के मुकाबले में 23 का बता कह रहे हैं। आप जा रहे
मैंने कहा आप सरकारे अंबिया हैं, आप सरदारे अंबिया हैं, हम तो गुस्ताखी नहीं कर सकते, लेकिन अगर आप ये करके न गए तो हम तो कुछ न बोलेंगे। कुरान कह देगा फमा बल्लग रिसालत कुछ किया ही नहीं। अल्लाह जिसे चाहता है हिकमत देता है। आगे का जुमला क्या, वो मैं यूं तल हिकमत है
गर्दन कसीना और जिसको हिकमत दे दी गई उसे खैर कसी बहुत खैर दे दिया गया। पैगंबर की चौथाई जायदाद हिकमत, और हिकमत के लिए कुरान ने क्या कहा, जिसको हिकमत दी गई उसको खैर कसीर दिया गया। तो जिसकी चौथाई प्रॉपर्टी खैर कसीर बन जाए उसकी सारी हयात कितना बड़ा खैर होगी। अब जब नबी खैर छोड़ के जा रहे हैं तो कुरान का हुक्म क्या है, अगर खैर छोड़ते हो तो वसीयत करो। कुरान का हुक्म है वसीयत का, नबी ने वसीयत की इन्हीं तारीखों की कब्ज़ा है। चीज़ चले कल्याण का ले जाइए आप,
दो चार महीना रहा, इत्तेफाक से किसी मजलिस के लिए भीरा ना हुआ। अब जो है वो दादा और अब्बा दोनों मिले, कहले मौलाना हमारे पोते का क्या हाल है। आरिफ साहब भी मौलाना जो क्या हाल है लड़के का, माँ अपने का लड़का है बहुत लालची है। जैसे ही हमने कहा बहुत लालची है तो दादा का भी चेहरा उतरा, बाप का भी चेहरा। यहाँ तो ऐसा नहीं था, 110 प्लेटें लगती थी नियाज की, मतलब कभी है वो उस पर झपटता नहीं था, मिल गया तो मिल गया, नहीं मिला तो कोई बात नहीं है। ये वसीका जाते ही कैसे लालची हो गया, कुछ आपकी बात समझ में नहीं आई। मैं समझाऊं, हमें पता नहीं कैसा कितनी लालच उसको है, जब देखिए किताब बहाने में दवाई चला आ रहा है। ये बता दीजिए, ये बता दीजिए, ये बता दीजिए, ये बता, पता नहीं कितनी लालच। आप जो मैंने कहा पता नहीं कितनी लालच, तो बाप का भी चेहरा खिल गया, दादा का भी चेहरा खिल गया। अगर लालच बुरी चीज थी तो इस लालच को सुन के मुस्कुराए क्यों? इसका मतलब यह है कि हर लालच बुरी नहीं होती, हर लालच अच्छी नहीं होती। कहीं लालच अच्छी है, कहीं लालच बुरी है, कहीं लालच बुरी है कनार अच्छी है कोई बात। और हमको देखना होगा जमीन में हेस कैसी है, अगर जमीन में हेस बुलंद है तो लालची बुलंद है, जमीन में हेस पस्त है तो लालची पस्त है। इस लालच के लिए अरबी जबान में जो लफ्ज इस्तेमाल होता है वो क्या है, हेस। हेस माने लालच। वो अभी जो हदीस पढ़ी थी हमने, कल अज़मन कला वज़लमन, इज्जत उसे मिली जिसने कनाल की। मैंने कहा बेटा अब क्या है, किस क्लास में कर लगे इंटर? हमने कहा आगे क्या इरादा है? कहा आपने कल हदीस पढ़ी थी, कदाज जमन कना वदलमन तमा, इज्जत उसे मिली जिसने कनाल की, जिल्लत उसे मिली जिसने लालच की। तो मैं तो बड़े गौर से मजलिस सुनता हूँ, लिहाजा अब इंटर के बाद कनाल है, अब इंटर के बाद कनाल है मुझको मजीद लाल। कनाहत इंसान को रुसवा करेगी कि इज्जत देगी। तो अब यहाँ कनाहत अच्छी, जहाँ लालच अच्छी होगी वहां कनाहत बुरी हो जाएगी, जहाँ कनाहत अच्छी होगी वहां। साहब को जाना है कार नर्सरी वर्सरी देखने के लिए, पेड़ के लिए कोई ऐसा जानकार आदमी बोले कह लो फला को ले लीजिए, मगर एक काम करना होगा आपको। हमने क्या कहे, यूं ही तैयार होगा, आप पहले भूमिका बनाइए, फला जगह जाना है वहां मुर्गे की दावत है, फला जगह जाना है वहां जो ये है। और मैं सिगरेट तो पीता नहीं, मगर जबरदस्ती लोग जेब में डाल देते हैं, जो साथ रहे वो भी है, ये शौर शौर कह दीजिए, यकीन कीजिए वो सिवाय खुदा शाहिद है दिन भर आपके साथ रहेगा। क्यों? इतना लालची है वो रहेगा। तो ये लालची कौन सा है? वो लालची कौन सा था? इल्म वाला। अच्छा, तो आप अपने तुम बिल्कुल पक्की हो गई हो भाई, न लालच अच्छी है न लालच बुरी है, न कनाहत हर अच्छी है न हर कनाहत बुरी है। कहीं लालच अच्छी है तो कनाहत बुरी, कहीं लालच बुरी है तो कनाहत अच्छी। इस लालच के लिए अरबी जबान में जो लफ्ज इस्तेमाल होता है वो क्या है? हेस। हेस वाली लालच। अगर इसी को कन्वर्ट करना हो लालची में तो क्या कहेंगे? हरीस। हरीस के मानी लालची। मैं इसीलिए मैंने बेटा यहां पर इतराज न कर, हरीस के मानी लालची। कुरान ने अपने हबीब के लिए यही लफ्ज हरीस इस्तेमाल किया। इरशाद होता है अपने नबी के लिए, खुदा फरमाता है हरीसुन अलैकुम। क्या मतलब हुआ इसका? तर्जुमा कीजिए, हरीसुन अलैकुम। ये काकी के आप और आसान करता था कि आप लोग तर्जुमा कीजिए। ये काकी के नस्बत के लिए अरबी में अला का इस्तेमाल होता है, जैसे हरीसुन अलल माल, माल का लालची, हरीसुन अलल इल्म, इल्म का लालची। हो गई ना? वैसे ही अगर जमीर कुम लगा दिए तो तुम्हारा हरीसुन अलैकुम, अब क्या तर्जुमा होगा? हमारा हबीब हरीसुन अलैकुम, ये तुम्हारा लालची है। कुरान ने अपने नबी को लालची कहा, हरीस कहा, ये तुम्हारा लालची है। है का लालची हमारे बाग का, हमारे माल का, हमारी दौलत का, हमारी जायदाद का।
का इसके बहुत पहले जब यह आयत नहीं नाज़िल हुई थी तब भी उसके पहले खुद ही कह चुके हैं, अगर एक हाथ में चांद रख दो और एक हाथ में सूरज रख दो मैं तबलीग दीन से बाज नहीं आऊंगा। इसका मतलब यह हुआ कि नबी लालची तो है मगर माल के लालची नहीं है, दौलत के लालची नहीं है, इख्तदार के लालची नहीं है। तो काहे के कब तुम आयत कैसे पढ़ो नबी के लिए क्या कहा अलैहि कुम, तुम्हारा लालची है तुमको नजात देना चाहता है। तो हमारा हबीब लालची कहेगा हमारी हिदायत का, हबीब लालची कहेगा हमारी नजात का। तो हम पैगंबर का मिजाज समझ में आया क्या है, पैगंबर लालची है हमारी हिदायत का। हो गई बात, लालची आदमी की रूह आसानी से नहीं निकलती। सलवात पढ़िए मोहम्मद वाले बाप। Yeah.
जो नबी का जानशीन होगा, इतना तो मानना पड़ेगा कि जो सीट पर आ रहा है उसका मिजाज वही हो। अचानक मारूम में डॉक्टर साहब आप पढ़ दीजिए, ऐसे डॉक्टर जो ना पढ़ रहे, बहुत से डॉक्टर माशाल्लाह पढ़ते हैं, इंजीनियर साहब आप पढ़ दीजिए, प्रधान जी आप पढ़ दीजिए, लगन भैया नुस्खा लिखवा लो हमको, किसी जाकिर की आवाज बैठ ली तो वो बताओ हम जाकिर ही ना कर पाएंगे, इंजीनियर साहब पहले इमामबाड़ा बनवा लो हमसे, है नक्शा बनवा लो, मगर मजलिस आखिर में घूम फिर के आप कहां पहुंचे, भैया चलो अरे यार तुम ही पढ़ दो, ये इतने बड़े बड़े डॉक्टरों के होते हुए, इंजीनियरों के होते हुए, इत्तेफाक से कौन का एक मिनिस्टर भी था, मिनिस्टर के होते हुए आपने किसी बुजुर्ग को न कह करके 40 साल के लड़के से आपने कहा था आरिफ यार तुम ही पढ़ दो, मौलाना नहीं आए हैं, ये आरिफ का इंतखाब क्यों, का कोई कचहरी में वकालत थोड़ी करनी है, कोई वहां चैंबर में बैठ करके डॉक्टर को मरीज थोड़ी देखना है, जिसका नुमाइंदा होगा उसी जैसी सफर का हामिल होना चाहिए, डॉक्टर डॉक्टर की जगह पर आएगा, इंजीनियर इंजीनियर की जगह पर आएगा, साकिर साकिर की जगह पर आएगा, नबी इस दुनिया से जा रहे हैं, नबी के जानशीन की तलाश है, उस वक्त ठूको बस इतना देख लो उस वक्त के मुसलमानों ने किसके अंदर हिदायत की लालच पाई जाती है, कुछ देखने की जरूरत नहीं है, बलता देखो कहां माल की लालच है, कहां दौलत की लालच है, कहां इत्तेहा की लालच है, और कहां है गलते उम्मत की लालच, जो हिदायत उम्मत का जज्बा रखता होगा, हदीस हो या ना हो, रिवायत हो या ना हो, जहां हिदायत उम्मत की लालच होगी वही नबी का जा, और अगर इसे ये गलत मौजू है, अगर इसे दबाए, जिसकी दो एक बातें उस दिन कर चुका हूं हुर की दास्तान में, उम्मत की हिदायत का जज्बा, खैबर बहुत सुना है, सवाल पढ़िए मामला, खैबर बहुत सुना आपने ना, मगर इतना बताइए कि खैबर का वजन क्या था, नहीं हमसे सुन लीजिए, हमने हमारे डॉक्टर साहब में जाने वहां शाह में मुतालिया करते रहे, उन्होंने कहा मुहद्दिस देहलवी ने लिखा है कि खैबर का वजन था 320 क्विंटल, इतना हुआ 320 क्विंटल यानी 32 टन हो गई बात। अच्छा भैया दस दो मिनट रुक करके, यहाँ प्याज व्याज की खेतियां होती है अक्सर देखा, और आपने ट्रक लद लद के जाते हैं, कभी आपने ट्रक पर प्याज लदते देखा है, नहीं देखा हमसे पूछिए, प्याज की गोनिया जो होती है वो छोटी छोटी होती है, 40-40 किलो 35-35 किलो जो हम लोगों तक पहुंचती है वैसी होती है, क्या मंडी ने क्या देखा,35 किलो थी मोदी साहब, और मैंने कहा ये कहिए आलू का बोरा एक क्विंटल का कसर में तो और कम आएगा, तो 20 किलो 25 किलो उठा लीजिए, यह एक क्विंटल इसको रखना पड़ेगा किस पर, पीठ पर, तो सर पे कितना आएगा 20 किलो 25 किलो, यू हाथ में उठा के फेंके कितना आदमी 30-35 किलो, पीठ पर कितना आएगा 100 किलो, एक दिन हाजी साहब मुझको मिल गए सड़क पर, देखिए भाई आप लोग बारे मजाक रहे, बात समझाने के लिए सब मिसाल करते हैं, हालांकि कई बहुत अफसोस भी होता है बात खराब हो जाती है, एक नायलन का झोला हाथ में लिए चले जा रहे थे, मैंने कहा जा खैरियत, कहना जी हाँ वो गया था पता चला, हाँ वो कोल्ड स्टोर पर, वहां जब तक बहू का फोन आ गया कि वो अभी वादा खत्म हो गया है, तो घर से कुछ सामान तो लाए नहीं थे, मैंने वहीं से 10 रुपए का झोला खरीदा, ये 5 किलो आटा लेने जा रहा हूँ,
मैंने तुझे बताया कितने बदतमीज लड़के हैं, आप लोगों से माफी के साथ। बच्चे कितने बदतमीज है आजकल के, कल क्या हुआ? मैंने कहा दाढ़ी का मूडना नहीं है कि 4 रुपए वाला चाहिए, उसमें थोड़ा बढ़िया वाला लगता है कि एक दिन चल जाए। 1 रुपए का रेजर खरीदेगा, कब आधा तोड़ के रख लेगा किसी दूसरे हाजी साहब के लिए, और आधा लगाएगा अपने इस दोनों उंगलियों के दरमियान, और दादा क्या हाल है, और दादा क्या हाल है, और दादा क्या हाल है। 4 बार उसने दादा की खैरियत पूछी, घर तक पहुंचते पहुंचते सारा आटा, और वहां पहुंचते बहू के सामने रुसवारी अलग। कहे अब्बा आप तो बिल्कुल सचिया गए हैं, आपको पता। ये बात तो मौलाना सही है आपकी, बोलिए क्या करना चाहिए। मैंने कहा इसको लटकाइए मत, क्या करें। मैंने कहा हाथ यू कीजिए और ये 5 किलो आटा इस पर रख लीजिए हथेली पर, और इस तरह लेके जाइए, सामने रहे कोई बच्चा बदतमीजी नहीं कर सकता। कहने लगे भैया मैं बूढ़ा आदमी 70-80 साल का, ये 10 किलो लटकाए हुए यही क्या कम है, भला हथेलियों में कितनी दूर लेके जाऊंगा। जिस पर सबसे कम वेट उठता है ये तो तय होगा ना, उस पर 32 टन का दरवाजा उठाए हो, और सिर्फ इतना ही नहीं, कोई आला दुनिया ने आज तक ईजाद किया या कयामत तक ईजाद कर सकती है जो अली की ताकत को नाप सके, जो अली की कुव्वत को माप सके, उसका अंदाजा नहीं ना कोई हिम्मत है ऐसे बहादुर के आंखों में कोई आंखें डाल दे। हो गई बात, इसको यही रखिए। अब आइए पैगंबर की वफात हो गई, वफात पैगंबर के बाद क्या हुआ, जिसके हाथ में 32 टन का दरवाजा है, पूरी फौज उसके हाथ पर से गुजर गई, उसके गले में समझ ना। अब अगर देखिए हम और आप तो बचपन से ही सुनते आ रहे हैं, हमको यकीन है, लेकिन अगर कोई नया आदमी जो बिल्कुल तारीख से ना वालद हो और ये दोनों किस्सा पढ़े वो क्या कहेगा, यार ये कुछ समझ में नहीं आती बात कि एक तरफ 32 टन का दरवाजा पांव हवा में, दूसरी तरफ गले में रस्सी का फंदा, या तो दोनों गलत खड़ी हुई बातें हैं या इसमें से कोई एक सही है। इसलिए कि एक तरफ वो ताकत, एक तरफ समझ पूरी, उस बात समझ में नहीं आती। देखिए जो किताब पढ़ेगा वो तो कह सकता कि या ये सही है, लेकिन अगर किसी ने दोनों मंजर खुद देखा हो वो क्या करेगा, वो तो नहीं कह सकता ना कड़ी हुई बात। इतनी ताकत के बावजूद आपने बर्दाश्त क्यों किया गले में रस्सी का फंदा, हमारे साथ आओ पता चलेगा क्यों। और अब जा रहे हैं, गले में रस्सी का फंदा है, मौला को लेके जा रहे हैं। इतने में एक यहूदी की नजर पड़ी, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह, उसका दूसरा साथी था। क्या हुआ, कलमा पढ़ लिया तुमने, इस्लाम कबूल कर लिया तुमने, कहा कल इतनी सारी तबलीग की, अचानक क्या हो गया तुझको, किसी ने तुझसे कहा नहीं कलमा पढ़ने के लिए, किसी ने तुझसे कहा नहीं मुसलमान, ये क्या अचानक कलमा पढ़ लिया। कहा मैं खैबर का यहूदी हूं, आप समझिया कहा नहीं बात, मैं खैबर का यहूदी हूं, मेरी इन्हीं आंखों ने देखा है इस इंसान को दर खैबर उखाड़ते हुए, मेरी इन्हीं आंखों ने देखा इसके हाथ में 32 टन का दरवाजा है, मेरी इन्हीं आंखों ने देखा पूरी फौज इसके हाथों पर से गुजर गई, आज वही आंख देख रही है इसके गले में रस्सी का फंदा। मैंने बहुत गौर किया, कहा वो ताकत, कहा ये मजबूरी, कुछ बात समझ में नहीं आई, एक ही
अकल में आती है कि वाकई में अल्लाह के नुमाइंदे हैं। जब खुदा चाहता है इजहारे ताकत करते हैं, जब खुदा चाहता है इजहारे सब्र करते हैं। जब ये समझ में आ गया मैंने कलमा पढ़ लिया, जब नहीं अली मुस्कुरा के आवाज दे हम समझे अगर एक यहूदी भी हिदायत याफ्ता होने वाला है। अगर दीन पैगंबर बगैर मेरे कत्ल के नहीं बच सकता है तो तलवारों आओ और हुसैन के टुकड़े टुकड़े कर दो। ये काम रास्ते में भी हुआ है, रास्ते में भी हुआ है। 10 मुहर्रम को सिर्फ 17 दिन हुआ था उस खानदान को मुसलमान हुए जो रास्ते में हुसैन को मिला। राह में भी हिदायत का काम हुआ है और चुनाचे कैसा असर हुआ है इस 7-8 दिन में हुसैन की सोहबत का कि जब आशूर का दिन आया 17वां दिन है, मां ने बुलाया, मां का नाम है कमर, कमर का बेटा मशहूर शुहदाए करबला में वहब और वहब की जौजा, कैसा असर हुआ है हुसैन की तबलीग का। मां ने बुलाया बेटे को, बेटा जाओ और अपनी जान आका हुसैन पर कुर्बान करता। बेटा तैयार हो गया, जाना चाहता कि सौजा ने पकड़ लिया, कहां मरने जा रहा हूं। अब तुम तो मरने जा रहे हो, मेरा क्या होगा। देखिए होता है, आदमी कहता कुछ है सामने वाला समझता कुछ है। हो वहब की सौजा ने कहा कुछ और वहब ने समझा, तुम जा रहे हो मरने, मेरा क्या होगा। वहब ने निगाह उठाई और खैमा में हुसैनी की तरफ इशारा किया, इन खैमों को देख रही हो, कहा जो हाल इन बीवियों का होगा वही तुम्हारा होगा। मतलब ये कि तुम अहले बैत से पढ़ के तो नहीं हो, तुम ज़ैनब उम्मे कुलसूम से पढ़ के तो नहीं हो। एक मरतबा वहब की ज़ौजा ने कहा मैं क्या कह रही हूँ तुम क्या समझ रहे हो, मैं वहब इस दुनियावी जिंदगी की बात नहीं कर रही हूँ। फिर तुम तो शहीद हो जाओगे, बहेश में चले जाओगे, मेरा क्या होगा। मैं उस वक्त तक तुम्हें जाने नहीं दूंगी जब तक हुसैन के सामने चल के वादा नहीं करोगे जो बगैर मुझे लिए हुए तुम बहेश में नहीं जाओगे। ये
था वह भाई हुसैन के सामने वादा हुआ, वह मैदान में चले गए जंग लड़ते लड़ते। रिवायत कहती है कि जब सामों से चूर हो गए वह तो एक मरतबा पलट आए, माँ के सामने आने पड़े, अम्मा अब तो खुश हो, अब तो राजी हो। देखिए फिर मैं जुमला बार बार दोहराता हूँ, हर बात किताब में थोड़ी होती है, हर बात रिवायत में थोड़ी होती है। माँ का मिजाज क्या है और होना क्या चाहिए था। बेटा जख्मों से चूर होके आ रहा है, कहाँ कहाँ तलवार लगी होगी, कहाँ कहाँ तीर लगा होगा, कहाँ कहाँ नैजा लगा होगा, फितरत क्या है, माँ को क्या करना चाहिए कि मेरे बच्चे को यहाँ भी जख्म लगा, मेरे बच्चे को यहाँ भी खून बह रहा, मेरे बच्चे को एक एक जगह को माँ को देखना चाहिए नहीं देखना चाहिए, कौन सा जिगर थक्कर वाला की माँ होगा, बजाय इसके कि अपने बेटे के जख्मों को देखती क्या फरमाया, उस वक्त तक मैं राजी नहीं हूँ जब तक सर्वतंग जुदाई न हो जाए। किसी ने सर कलम किया, माँ के पास उठा के फेंक दिया, अब तो माँ को हंसाना चाहिए जिसका भी काम कर गया इस तरह से, अब तो माँ को बेहोश होना चाहिए था, मगर कमाल है करबला की माँ का, देखो तो बच्चे का सर लिया मुस्कुराई, शाबाश मेरे लाल, नबी की बेटी के सामने तूने स्वतः को बन दिया, ये तो माँ की दास्तान है। लेकिन इस बीच चौचा का मेरा किस्सा है, वो सुना हुआ तो मजलिस तो कहते हैं कि जब बहन दोबारा मैदान में गई लड़ते लड़ते एक वक्त हुआ आया कि बहन के दोनों बाजू कलम हो गए, इतने में बहन ने क्या देखा कि वही चौचा जो कि कुछ देर पहले बहन को रोक रही, हाथ में भाला लिए हुए एक नैजा लिए हुए, या हुसैन कहती हुई लगता देकर भागी चली आ रही। वहब ने देखा मेरी सोचा क्या मातल में खैर दो, वह भी आगे बढ़े सोचा के पास पहुंच गया, तुम क्यों कहा, आई हूं मौला की तरफ से जिहाद करने के लिए, आई हूं हुसैन की तरफ से लड़ने के लिए, अभी मैं आ रहा था तो तूने मेरा दामन थाम लिया था, मुझको रोक रही थी, अब क्या हुआ कि तुम खुद चली आई, जवाब सुनिएगा। एक मतलब वहब की सौजा कहती है, वहब जिस वक्त मैंने तुमको रोका था मुझको ये अंदाजा नहीं था कि मेरा मौला इतना अकेला है, जिस वक्त मैंने तुमको रोका था I'm going to be
इस अज़ा को कबूल फरमा, मज़ीद अज़ाए हुसैनी की तौफीक करामत फरमा। जब तक जिंदा है दरियाए वेद से वाबस्ता रख, मरने के बाद जवार मासूमी जगह करामत फरमा। या अल्लाह हमारी औलाद को, हमारी अजवाज को हमारी आंखों की ठंडक करा दे, इन्हें हमारी नजात का ज़रिया करा दे। जो लोग दुनिया में जहां जिस तरह भी हुसैन मजलूम के जिक्र के लिए कोशिश कर रहे हैं, खुदा उनकी कोशिशों को कबूल फरमा, उनके दीनी और दुनियावी हाजतों को भरना। अल्लाहुम्मा तकब्बल मिन्ना व मिनल जन्न।